सही सुना, ये एक इंस्टेंट गीजर है जिसमें सबसे पहले आप टैप में पानी ऑन कर दीजिए, गीजर को कनेक्ट कर दीजिए और जैसे ही आप पानी ऑन करेंगे इंस्टेंटली गर्म पानी आपको मिलेगा। आपको सेकंड्स का भी वेट नहीं करना है। ये एक पोर्टेबल गीजर है जिसे आसानी से आप बाथरूम से किचन में ले जा सकते हैं और दोनों जगह यूज कर सकते हैं। ये ड्यूरेबल है, ये शॉक प्रूफ है और ये आता है ISI मार्क के साथ साथ ये रस्ट प्रूफ भी है। तो अब भूल जाइए वो बड़े वाले गीजर और बड़े वाले बिजली